जांजगीर चांपा जिले में लगातार बारिश से नदी नाले उफान पर है, जिसके बाद जिला प्रशासन मुनादी के माध्यम से लोगों को जागरूक कर रहा है और सतर्क रहने की अपील कर रहा है। आपको बता दें, जिले में लगातार बारिश हो रही है, इससे आम जीवन प्रभावित हो गया है और नदी नाले उफान पर है। नदी नाले उफान पर होने की वजह से कई गांवों का संपर्क टूट चुका है। इसे देखते हुए जिला प्रशासन ने लोगों से जागरूक रहने और सतर्कता बरतने की अपील कर रहा है। वहीं प्रभावित गांवों में मुनादी के माध्यम से लोगों को जागरूक किया जा रहा है।